एक शांत नदी में नाव से जा रही वही महिला फिर एक अंडा पानी में फेंक देती है। अंडा लहरों पर बहता बहता फिर उसी हंस के पास पहुंच जाता है। हंस उसे पहचान लेता है, दया करता है और नदी किनारे नया घोंसला बनाकर उसे सहेज लेता है। दिन गुजरते हैं, मौसम बदलते हैं और एक साल बाद अंडा टूटता है। इस बार उसमें से और भी तेज चमकता हुआ फीनिक्स निकलता है। हंस उसे अपने बच्चे की तरह प्यार देता है, लेकिन एक दिन फीनिक्स अपनी आग पर काबू नहीं रख पाता। आग फैल जाती है, घोंसला फिर जलकर राख हो जाता है। राख के बीच खड़ा हंस इस बार भी सब खो चुका होता है और फिर भी वो फीनिक्स को सीने से लगा लेता है।